जी, आपको पता है शर्मा जी की लड़की रोज सुबह किसी लड़के के साथ जाती है। किसी लड़के के साथ क्या बात कर रही हो बहन जी? रोज अलग अलग लड़के के साथ जाती है, रोज नया लड़का आता है, नई बाइक लेके और आता है। सही में? और क्या, पता है फोन करके बुलाती है, फट से उनको बोलती है कितनी देर में आ रहे हो, 10 मिनट में अगला आ जाता है, बैठ के चल देती है सुबह सुबह। घर वाले सो रहे होते हैं। और क्या, देख रही हो कैसा जमाना आ गया है।